हेलो फ्रेंड्स, अब मैं आपके लिए लेके आया हूँ 3 यामा RX 100 के रिस्टोरेशन के वीडियो। आप देख सकते हो ये 2 यामा RX 100 की चेसिस खुली हुई हैं और ये यामा का कुछ सामान पड़ा हुआ है। देखो, ये यामा का कवर वगैरह पड़े हुए हैं। ये यामा का टैंक रखा है, एक यामा ये खड़ी है। इन तीनों बाइक के रिस्टोरेशन की वीडियो मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ। और आप देख सकते हो ये बाइक का सामान खोल के खड़ा पड़ा है। ये यामा RX 100 का साइलेंसर है और इन तीनों बाइक्स के वीडियो मैं आपके लिए जल्द लेकर आऊँगा। वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू।